शिव तांडव स्तोत्रम और उसका अर्थ। जटाटवी गलज जल प्रवाह पावित स्थले गलेव लंब्य लंबितांग भुजंग तुंग मालिकाम डमड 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 डमन निनाद वड्डमर वयम चकार चंड तांडवम तनोतु न शिवा शिवम। उनके बालों से बहने वाले जल से उनका कंठ पवित्र है और उनके गले में सांप है जो हार की तरह लटका है और डमरू से डमट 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 की ध्वनि निकल रही है। भगवान शिव शुभ तांडव नृत्य कर रहे हैं, वे हम सबको संपन्नता प्रदान करें। जटा कटा हसा भ्रमा भ्रमण निलिम्प निर्झरी विलोल वीचि वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगत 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 ज्वलल ललाट पट्ट पाव के किशोर चंद्र शेखरे रति प्रति क्षणम मम। मेरी शिव में गहरी रुचि है, जिनका सिर अलौकिक गंगा नदी की बहती लहरों की धाराओं से सुशोभित है, जो उनकी बालों की उलझी जटाओं की गहराई में उमड़ रही है, जिनके मस्तक की सतह पर चमकदार अग्नि प्रज्वलित है और जो अपने सिर पर अर्धचंद्र का आभूषण पहने हैं। धराधरेंद्र नंदनी विलास बंधु बंधु रस स्फुरत दिगंत संतति प्रमोद मान मान से कृपा कटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुर्धरा पदी क्वचित दिगंबरे मनो विनोद में तु वस्तुनि। मेरा मन भगवान शिव में अपनी खुशी खोजे। अद्भुत ब्रह्मांड के सारे प्राणी जिनके मन में मौजूद है, जिनकी अर्धांगिनी पर्वतराज की पुत्री पार्वती है, जो अपनी करुणा दृष्टि से असाधारण आपदा को नियंत्रित करते हैं, जो सर्वत्र व्याप्त है और जो दिव्य लोकों को अपनी पोशाक की तरह धारण करते हैं। जटा भुजंग पिंगल स्फुरत फणा मणि प्रभा कदम कुमकुमा द्रव प्रलिप्त दिग्वधू मुखे मदांध सिंधुर स्फुरत तवगुत्तरीय मेदुरे मनो विनोद मद्भुतम विभर्त भूत भर्तरी। मुझे भगवान शिव में अनोखा सुख मिले, जो सारे जीवन के रक्षक है। उनके रेंगते हुए सांप का फन लाल भूरा है और मणि चमक रही है। ये दिशाओं की देवियों के सुंदर चेहरों पर विभिन्न रंग बिखेर रहा है, जो विशाल मदमस्त हाथी की खाल से बने जगमगाते दुशालों से ढका है। सहस्त्र लोचन प्रभृत शेष लेख शेखर प्रसून धूलि धोरणी विदु सरांगी फिटभू भुजंग राजमालया निबद्ध जाट जूटकम सिरे चिराय जाय तम चकोर बंधु शेखरम। भगवान शिव हमें संपन्नता दे, जिनका मुकुट चंद्रमा है, जिनके बाल लाल नाग के हार से बंधे हैं, जिनका पायदान फूलों की धूल के बहने से गहरे रंग का हो गया है, जो इंद्र विष्णु और अन्य देवताओं के सिर से गिरती है। ललाट चतवर ज्वलत धनंजय स्फुलिंग निपीत पंच सायकम नमन लिंप नायकम सुधामयुख लेखया विराजमान शेखरम महाकपाली संपदे शिरोजटाल मस्तुना। शिव के बालों की उलझी जटाओं से हम सिद्धि की दौलत प्राप्त करें, जिन्होंने कामदेव को अपने मस्तक पर जलने वाली अग्नि की चिंगारी से नष्ट किया था, जो सारे देवलोकों के स्वामियों द्वारा आदरणीय है, जो अर्धचंद्र से सुशोभित है। कराल भाल पट्टिका धगत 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 ज्वलत धनंजया हुतिकृत प्रचंड पंच साय के धराधरेंद्र नंदनी कुचाग्र चित्र पत्र का प्रकल्प नेक शिल्पनी त्रिलोचने रतिर्ममा। मेरी रुचि भगवान शिव में है, जिनके 3 नेत्र है, जिन्होंने शक्तिशाली कामदेव को अग्नि को अर्पित कर दिया, जिनके भीषण मस्तक की सतह डगत डगत की ध्वनि से जलती है
वही एकमात्र कलाकार है जो पर्वतराज की पुत्री पार्वती के स्तन की नोक पर सजावटी रेखाएं खींचने में निपुण है। नवीन मेघ मंडली निरुद्ध दुर्धर स्फुरत कुहुनि शीथिनी तम प्रबंध बंद कंदरम निलिम्प निर्झरी धरस्तनोतु कीर्ति सुंदरा कला निधान बंधुरा श्रेय जगत धुरंधरा। भगवान शिव हमें संपन्नता दे, वे ही पूरे संसार का भार उठाते हैं। जिनकी शोभा चंद्रमा है, जिनके पास अलौकिक गंगा नदी है, जिनकी गर्दन गला बादलों की परतों से ढकी अमावस्या की अर्धरात्रि की तरह काली है। प्रफुल्ल नील पंकजा प्रपंच कालिमा प्रभावलंबी कंठ कंदली रुचि प्रबंध कंदरम स्मरच्छिदम पुरच्छिदम भवच्छिदम मखच्छिदम गजच्छिदांध कच्छिदम तमंत काच्छिदम भजे। मैं भगवान शिव की प्रार्थना करता हूँ जिनका कंठ मंदिरों की चमक से बंधा है, पूरे खिले नीले कमल के फूलों की गरिमा से लटकता हुआ, जो ब्रह्मांड की कालिमा सा दिखता है, जो कामदेव को मारने वाले हैं, जिन्होंने त्रिपुर का अंत किया, जिन्होंने सांसारिक जीवन के बंधनों को नष्ट किया, जिन्होंने बलि का अंत किया, जिन्होंने अंधक दैत्य का विनाश किया, जो हाथियों को मारने वाले हैं, और जिन्होंने मृत्यु के देवता यम को पराजित किया। अखर्व सर्व मंगला कला कदम्ब मंजरी रस प्रवाह माधुरी विजृंभणा मधुव्रतम स्मरांतकम पुरांतकम भवांतकम मखांतकम गजांतकांध कांतकम तमंत कांतकम भजे। मैं भगवान शिव की प्रार्थना करता हूँ जिनके चारों ओर मधुमक्खियाँ उड़ती रहती है, शुभ कदम के फूलों के सुंदर गुच्छे से आने वाली शहद की मधुर सुगंध के कारण, जो कामदेव को मारने वाले हैं, जिन्होंने त्रिपुर का अंत किया, जिन्होंने संसारिक जीवन के बंधनों को नष्ट किया, जिन्होंने बलि का अंत किया, जिन्होंने अंधक दैत्य का विनाश किया, जो हाथियों को मारने वाले हैं, और जिन्होंने मृत्यु के देवता यम को पराजित किया। जयत व दब्र विभ्रम भ्रमद भुजंग मस्वसा स्फुरत जयत व दब्र विभ्रम भ्रमद भुजंग मस्वसा निर्गमत क्रमस्फुरत कराल भाल हव्यवाट धिमित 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 ध्वनन मृदंग तुंग मंगलम ध्वनि क्रम प्रवर्तिता प्रचंड तांडव शिवा। शिव जिनका तांडव नृत्य नगाड़े के ढिमिट ढिमिट तेज आवाज श्रृंखला के साथ लय में है, जिनके महान मस्तक पर अग्नि है, वो अग्नि फैल रही है, नाग की सांस के कारण गरिमा में आकाश में गोल गोल घूमती हुई। दुसिद्ध चित्र तल पयो भुजंग मोक्ति कष्ट जोर गरिष्ठ रत्न लोष्टियो स्वहद्र पक्ष पक्षियो तृणारविंद चक्षुषो प्रजा मही महेंद्रियो समपर्वृत्य न मना कदा सदा शिवम भजे। मैं भगवान सदाशिव की पूजा कब कर सकूंगा? शाश्वत शुभ देवता जो रखते हैं सम्राटों और लोगों के प्रति संभाव दृष्टि, घास के तिनके और कमल के प्रति, मित्रों और शत्रुओं के प्रति, सर्वाधिक मूल्यवान रतन और धूल के ढेर के प्रति, सांप और हार के प्रति, और विश्व में विभिन्न रूपों के प्रति। कदा निलिम्प निर्झरी निकुंज कोट रे वसन विमुक्त दुर्मति सदा शिरस्त मंजलिम वहन विमुक्त लोल लोच नो ललाल भाल लग्न कम शिवेति मंत्र मुच्चरण कदा सुखी भवाम यहम। मैं कब प्रसन्न हो सकता हूँ अलौकिक नदी गंगा के निकट गुफा में रहते हुए, अपने हाथों को हर समय बांधकर अपने सिर पर रखे हुए, अपने दूषित विचारों को धोकर दूर करके शिव मंत्र को बोलते हुए, महान मस्तक और जीवंत नेत्रों वाले भगवान को समर्पित। इमं हि नित्यमेव मुक्त मुक्त मोतमस्तवम पठन स्मरन बुर्वो नरो विशुद्ध मेति संततम हरे गुरो सुभक्ति मासु याति नान्यताम गति विमोहनम हि देहिनम सुशंकरस्य चिंतनम। इस स्तोत्र को जो भी पढ़ता है, याद करता है और सुनाता है, वे सदैव के लिए पवित्र हो जाता है और महान गुरु शिव की भक्ति पाता है। इस भक्ति के लिए कोई दूसरा मार्ग या उपाय नहीं है, बस शिव का विचार ही भ्रम को दूर कर देता है। सद्गुरु ओम नमः शिवाय।
शिव तांडव स्तोत्रम और उसका अर्थ। जटाटवी गलज्जल प्रवाह पावितस्थले गलेव लंब्य लंबितांग भुजंग तुंग मालिकाम डमड्डमड्डमड्डमन्निनाद वड्डमर्वयं चकार चंड तांडवम तनोतु न शिवा शिवम। उनके बालों से बहने वाले जल से उनका कंठ पवित्र है।